आप वजन बढ़ने से परेशान हैं? अब फिक्र की कोई बात नहीं। बगैर सख्त डाइटिंग, बगैर साइड इफेक्ट्स, सिर्फ कुदरती तरीके से वजन कम करें। आज ही फातिमा शिराजी वेट मैनेजमेंट को अपनाएं और खुद को हल्का और सेहतमंद महसूस करें। रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट के अब्दुल्लापुर मीटू नेशनल हाईवे 65 पर R&B ट्रैफिक और पुलिस ने रोड के दोनों तरफ कब्जा किए गए फूड स्टॉल को डिमोलिश कर दिया। अपनी जागीर समझकर इस तरह रोड पर कब्जा करेंगे, अपने फूड स्टॉल वहां पर डालेंगे तो जाहिर सी बात है ट्रैफिक जाम हो जाएगी, जिसको लेकर पुलिस ने बेहतरीन कारनामा किया। क्या आप वजन बढ़ने से परेशान हैं?
क्या डाइटिंग और एक्सरसाइज के बावजूद फर्क नजर नहीं आ रहा? अब फिक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि फातिमा शिराज लेकर आए हैं हर्बल वेट मैनेजमेंट सॉल्यूशन। कुदरती जड़ी बूटियों से तैयार करता स्लिम एज बॉडी राइट और टमी टोन, जो आपके जिस्म के मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाते हैं, इजाफी चर्बी कम करने में मदद देते हैं और पेट की जिद्दी चर्बी को आहिस्ता आहिस्ता कम करते हैं। ये कोई जादू नहीं, ये एक कुदरती और महफूज प्रोसेस है जो आपके जिस्म के साथ मिलकर काम करता है। बगैर सख्त डाइटिंग, बगैर साइड इफेक्ट्स, सिर्फ कुदरती तरीके से वजन कम करें। आज ही फातिमा शिराजी वेट मैनेजमेंट को अपनाएं और खुद को पुरएतमाद, हल्का और सेहतमंद महसूस करें। फातिमा शिराजी, क्योंकि वेट लॉस एक मसला नहीं, एक प्रोसेस है।